क्या आपको पता है कि साल 2015 से नीदरलैंड्स में कुछ इस तरीके के फ्रिज का इस्तेमाल भी किया जा रहा है जिन्हें घर के अंदर इलेक्ट्रिसिटी से नहीं बल्कि घर के बाहर बिना इलेक्ट्रिसिटी के चलाया जाता है। असल में दोस्तों इन तरीके के फ्रिज को ग्राउंड फ्रिज के नाम से जाना जाता है और इन्हें कुछ इस तरीके के बेहद ही यूनिक डिजाइन का इस्तेमाल करते हुए बनाया जाता है कि ये बिना इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल किए कुछ इस तरीके से अंडरग्राउंड टेम्परेचर को मेंटेन कर फ्रूट और वेजिटेबल्स को कई दिनों तक सड़ने से बचा सकता है। और इसीलिए इन तरीके के यूनिक फ्रिज का इस्तेमाल नीदरलैंड्स में बहुत बड़े स्केल पर किया जाता है।